ओम शांति। बीसीडी नंबर 3633, नाइट क्लास डेटेड 11th नवंबर 1968, क्लैरिफिकेशन डेट 6th जून 2021। रात्रि क्लास कर रहा था 11 नवंबर 1968, इसकी मध्यान्ह पे बात चल रही थी के बाप को निश्चय में 8 साल लगते। द नाइट क्लास डेटेड 11th नवंबर 1968 वॉज गोइंग ऑन। We were discussing the topic at the end of the middle part of the third page that it takes 8 years in order to have faith on the Father. और अभी उस निश्चय में तो ठीक हो। And now you are all right in the subject of that faith. अभी फिर ये है कि हम आत्मा अपन को समझें और बाप को नित्य याद। Now we should consider ourselves a soul and remember the Father every day. देवान से बाहर है, उनको आत्मा समझ, आत्मा के बाप को याद करें, फिर उसमें तो और। We should stay beyond body consciousness and remember the Father of the souls by considering ourselves a soul. But that needs more hard work. So he has this much faith. Who is he? अभी फिर अंत तक ये रहना है जो हुआ। Now, whatever faith you have has to stay intact till the end. We should keep remembering the Father till the end. That needs more hard work. 8 वर्ष हुआ उनको लगा। 8 years have passed. He took 8 years, didn't he? He has been continuing the journey of remembrance after that. So, we have to stay engrossed in the journey of remembrance till the end. This journey of remembrance requires a lot of hard work. This journey of remembrance needs more hard work than having faith. It is only the journey that needs hard work. The knowledge doesn't need so much hard work. The journey needs a lot of hard work. लंबी यात्रा है ना। एंड दैट इज अ लॉन्ग जर्नी इज इन दैट। बहुत अच्छे बच्चे भी हैं जो कोई याद की यात्रा में रहते हैं। बहुत जो बांधे भी हैं। देर आर वेरी गुड चिल्ड्रन एज वेल हु स्टे इन द जर्नी ऑफ रिमेम्बरेंस अ लॉट लाइक दोज बांधेलीज। बाबा एक्सप्लेन्स डजंट ही द बांधेलीज रिमेम्बर द फादर अ लॉट।
जानवर इतना नहीं हो, परंतु याद तो उनको बहुत रहती है। दो दे डोंट हैव सो मच नॉलेज, दे स्टे इन रिमेम्बरेंस अ लॉट। कब बाबा से मिले, कब बाबा के शरण को जावे, बड़ी ताकत उनको लगी है। They have a lot of eagerness. When will we meet Baba and go in front of him? लगी हुई है। They have that eagerness. ज्ञान की बात भी उनको नहीं सूझती। They don't even have the understanding of knowledge. वो प्यारी से प्यारी चीज है, ऐसी प्यारी चीज से कैसे मिले? It is the loveliest thing. How will I get that lovely thing? बाप भी बार बार लिखते रहते हैं, बाप की याद की यात्रा है। So, the unlimited father keeps writing time and again that you have to stay in the journey of remembrance of the father. तो याद करते करते जहां जो याद करते हैं उनसे भी वो बांधे जास्ती याद करते। सो वेल रिमेम्बरिंग ग्रेजुअली दोस बांधेलीज रिमेम्बर बाबा मोर देन द अदर्स हु रिमेम्बर हिम इन अदर प्लेसेस। तो ये तो है ना बच्चे। So children, it is true, isn't it? जो याद करते हैं वो भी तो आने वाले तो है ना। Those who remember, they are also going to come, aren't they? वो कितने होंगे? देर हो। How many will they be? They will be numerous. तो जो वो भी निमित्त बनती है स्वर्ग में आने। So, they also become instruments for coming in heaven. और जो यहाँ पुरुषार्थ करते हैं ना। Furthermore, those who make पुरुषार्थ here, और वो बांधेली हैं। But they are बांधेली। उनसे भी ऊंचे पद पाते हैं, पुरुषार्थ यहाँ करते हैं। They get a higher position than them. It is because they make purusharth here. They get a high position as they have a lot of love for the father. 4th page of the night class dated 11th November 1968. यहाँ के मुकाबले दूर में रहने वाले हैं। So, those who stay farther compared to the ones who stay here, ये भी एक गायन है कि घर की गंगा को मान नहीं देते हैं जितना बाहर वाले देते। This is also praised that people staying closer don't give as much respect to the Ganges at home as outsiders do. बाबा ने दृष्टांत सुनाया था। बाबा नैरेटेड अ स्टोरी। हरिद्वार में सुनाया था ना, कितने हरिद्वार में भीड़ मचती है गंगा के ऊपर। ही स्पोक अबाउट हरिद्वार, डिडंट ही? देयर इज सो मच क्राउड इन हरिद्वार ऑन द बैंक्स ऑफ द गैंजेस। परंतु वहां बड़े बड़े आदमियों के घर हैं गंगा के ऊपर। But there are the houses of very big people on the banks of the Ganges. ऐसे है ना बच्चे? Children, it is like this, isn't it? अच्छा। अच्छा। ये भी अगर बुद्धि से ले गए कोई काम,
शहर का कचरा कहाँ जाता है? इवन इफ यू थिंक वेयर डज द गार्बेज ऑफ द सिटी गो, गंगा में क्या पड़ता है? वॉट फॉल्स इन द गैंजेस? अच्छा, ये तो कचरा गंगा में पड़ता है, जिस गंगा को ये कहते हैं पतित पावन। अच्छा, दिस गार्बेज फॉल्स इन टू द गैंजेस, द गैंजेस दिस पीपल कॉल द प्यूरिफायर ऑफ द इम्प्योर वंस। तो गंगा का कचरा वही कहाँ जाता है? वो भी ब्रदर, वेयर डज दैट गार्बेज ऑफ द गैंजेस गो? दैट टू गंगा जो मैदान से होकर के गुजरती है, उसका कचरा सागर में पड़ता है। द गैंजेस दैट फ्लोस थ्रू द प्लेन्स, इट्स गार्बेज फॉल्स इनटू द ओशन। और जो मैदान में नहीं आती है जल्दी, पहाड़ की ऊंची ऊंची को चोटी से उतरती है, वो भी सागर में पड़ती है। एंड द पार्ट ऑफ द गैंजेस दैट डजंट फ्लो ऑन टू द प्लेन्स क्विकली, द पार्ट दैट फ्लोस ऑन द हाई माउंटेन पीक्स, दैट पार्ट ऑल्सो फॉल्स इन टू द ओशन। तो देखो, सागर से लगी हुई तो कितनी वंडरफुल बात है। सो लुक, इट इज समथिंग सो वंडरफुल दैट शी इज कनेक्टेड टू द ओशन। सागर से जल निकलता है कितना स्वच्छ है। द वॉटर दैट कम्स आउट ऑफ द ओशन इज वेरी क्लीन। बादलों के द्वारा स्वच्छ जल निकलता है ना? क्लीन वॉटर कम्स फ्रॉम द क्लाउड्स, डजंट इट? और फिर जब सागर में जाता है तो कितना मैला हो जाता है। And when it goes into the ocean, it becomes so dirty. है ना बरोबर? This is correct, isn't it? अच्छा, वो मैला फिर सागर में जाकर के शुद्ध हो जाता है उसमें। अच्छा, then the dirt becomes pure after falling into the ocean. ये भी ऐसे ही है बच्चे। सो चिल्ड्रन, इट इज द सेम हियर एज वेल। तुम सागर भी ज्ञान का सागर नहीं है, ये है ज्ञान का सागर। दैट इनर्ट ओशन इज इन द ओशन ऑफ नॉलेज, दिस इज द ओशन ऑफ नॉलेज। देखो, मैं ना जा करके साफ निकल कर करके तुम बच्चे सभी शुद्ध हो जाओ। लुक, ऑल दिस डर्ट कम्स ऑफ एंड ऑल ऑफ योर चिल्ड्रन बिकम प्योर। ठीक है ना? इट इज ऑल राइट, इजंट इट? ज्ञान सागर को याद करते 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 तुम्हारा मेला सब खत्म हो जाए। By remembering the ocean of knowledge continuously, all your dirt is removed. और जन्म जन्मांतर का मेला खत्म हो जाता है। And the dirt of many births is removed. ये खेल वंडरफुल है, बहुत वंडरफुल। This game is wonderful. It is really wonderful. और इस बंदर फिर खेल को जानना भी अच्छी मेहनत लगती है। एंड इट टेक्स गुड एफर्ट्स टू नो दिस गेम। इसको जानना? टू नो हु? बाप को जानना। और बाप से फिर लव रखना? टू
नो द फादर एंड देन टू हैव लव विथ हिम। और लव तो वो निराकार जब साकार में प्रवेश करे तब ही तो लव पैदा हो, बहुत बहुत लव रत्न। एंड इट इज ओनली वेन दैट इनकॉर्पोरियल वन एंटर्स द कॉर्पोरियल वन दैट देर विल बी अ लॉट ऑफ लव। यू शुड हैव अ लॉट ऑफ लव फॉर हिम, क्योंकि बस इट इज बिकॉज दैट्स इट। अंदर से पता नहीं क्या होना चाहिए, नो वन नोज फ्रॉम विद इन व्हाट शुड हैपन। बाप जो बेहद का बात सही लेता है, उस बाप को कितना याद करना चाहिए। इट इज बिकॉज वी शुड रिमेम्बर दैट फादर हु गिव्स द अनलिमिटेड इनहेरिटेंस अ लॉट। विवेक कहते हैं बहुत याद करना चाहिए। द इंटेलेक्ट सेज वी शुड रिमेम्बर हिम अ लॉट। बस दैट्स इट, याद ही याद, रिमेम्बरेंस एंड ओनली रिमेम्बरेंस, और कोई बात नहीं। There shouldn't be anything else. परंतु ऐसा करने की दिल तो बहुतों की होती है कि याद ही याद करें, पर माया कोई कम थोड़ी है। Many wish to do that. They wish they should only remember Baba. But माया is no less. अगर वो माया छोड़ देवे तो कोई लड़ाई ही न रहे। इफ दैट माया लीव्स देम देर वॉन्ट बी एनी वॉर एट ऑल। ये माया की लड़ाई बड़ी है, दिस वॉर ऑफ माया इज ग्रेट। ना आई होती तो इतनी बड़ी लड़ाई की लड़ती। हैडन्ट शी कम देर वुडन्ट हैव बीन सच अ बिग वॉर। वो जो प्यार होना होता है कि माया ना आवे, सो दैट लव वी शुड हैव सो दैट माया डजंट कम। वो तो आती है तो वो तो पूरा नहीं होता है ना बच्चे। बट शी डज सो दैट लव इजंट कंप्लीट इज इट चिल्ड्रन। प्यार में माया विघ्न डाल देती। माया पुट्स ऑब्स्टिकल्स इन द लव। कौन सा विघ्न डालती है? विच ऑब्स्टिकल डज शी पुट? विचार का विघ्न पड़ जाता है। देर इज द ऑब्स्टिकल ऑफ अडल्ट्री। बाप कहते माँ वे कम याद करो। द फादर सेज रिमेम्बर मी अलोन। तो फिर वो इतना प्यार ठहरता, सो दैट लव डजंट स्टे कॉन्स्टेंट। अब ये कब ठहरेगा बच्चों को प्यार? नाउ व्हेन विल द चिल्ड्रन हैव कॉन्स्टेंट लव? ये तो पिछाड़ी में आकर के फुल फोर्स में प्यार रहेगा बच्चों को। द चिल्ड्रन विल लव द फादर विथ फुल फोर्स इन द एंड। और इनके ऊपर गायन भी है। एंड इट इज प्लेस्ड एंड इट इज ऑल्सो प्रेस्ड फॉर दिस। ये तो कोई बत्ती है। लुक देयर इज अ लैम्प। बत्ती की रोशनी के ऊपर वो पतंग आते हैं। मॉथ्स कम टू द लाइट ऑफ द लैम्प। कोई तो आते फिदा हो जाते हैं। Some come and devote themselves at once. अब कोई तो बेचारे फेरा पहन करके चलेगा। And there are some poor ones who circle it and then go back. तो शमार पतंग का वो दृष्टांत भी पूरा अच्छा समझाया गया। इस
दृष्टांत के ऊपर। सो द एग्जाम्पल ऑफ द फ्लेम एंड द मॉथ हैज बीन एक्सप्लेन्ड वेरी नाइसली। दृष्टांत तो स्थूल बात का है। नाउ दैट इज अ फिजिकल एग्जाम्पल। है सूक्ष्म आत्मा की बात। इट इज अबाउट द सटल सोल इन रियलिटी। क्षमा जलती है और पतंग आती है। द फ्लेम किंडल्स एंड द मॉथ्स कम नियर इट। दृष्टांत तो जड़ समा का ही है। That example is about the inert flame. ये तो चैतन्य क्षमा है। This is the living flame. बहुत से पतंगे हैं जो आ करके सुन सुन करके फिर चली जाते। And there are many moths, that is seekers, who come and listen to him and go back. They keep visiting. तो ये ऐसा ही खेल है। So this is how the game is. ये कोई nothing new. There is nothing new. इसको कहा जाता है। This is called. दिल और जान वसिक व प्रेम सी नंबर बार को साथ हम सारी आत्यार गुड नाइट। रिमेम्बरेंस लव एंड गुड नाइट फ्रॉम द हार्ट एंड स्पिरिट अफेक्शन एंड लव ऑफ द स्पिरिचुअल फादर टू द चिल्ड्रन नंबर वाइज अकॉर्डिंग टू देयर पुरुषार्थ। मीठी मीठी रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बात की नमस्ते। नमस्ते ऑफ द स्पिरिचुअल फादर टू द वेरी स्वीट spiritual children. और अभी ये कहना ही पड़ता है। And now the father has to say this. अरे कहना ही पड़ता है क्योंकि नया नया जो आएंगी वो भी तो सुनते रहेंगे ना। अरे the father has to say this because the newcomers who come they will keep listening to it too, won't they? तो ये कहना ही पड़ता है, ये भी कहना पड़ता है, और फिर आपको सहित समझाया जाता है। So he has to say this too, and then it is explained along with the meaning. Oh. Om Shanti.